दोस्तों ये लड़की मेटल डिटेक्टर मशीन से निकलने लगती है तो ये सिक्योरिटी वाले उसको रोक लेते हैं और इसकी चेकिंग करने लगते हैं। सिक्योरिटी वालों को इसका पेट नकली लगता है तो ये इसकी पेट की चेकिंग करने लगते हैं और इन सिक्योरिटी वालों को लगता है कि इस पेट के नीचे काफी खतरनाक सामान हो सकता है। नकली पेट के नीचे नीले कलर की पट्टी बंधी होती है जिसके पीछे इतना खतरनाक सामान है जिसे देखकर आप हैरान ही हो जाओगे। लेकिन उससे पहले बोले ना, जो भी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करे उसकी माता पिता की उम्र बढ़ा देना। बस आप कमेंट बॉक्स में ओम जरूर लिख देना। दोस्तों 2 अक्षर का तो शब्द है ओम, तो ओम जरूर लिख दें। और लास्ट में जैसे ही सिक्योरिटी वाले ऊपर का कपड़ा हटाने लगते हैं तो इसके नीचे काफी पैसा होता है जिसे देखकर ये हैरान हो जाते हैं।